हेलो दोस्तों, नमस्ते। रचना सिंह ब्लॉग्स पे आपका स्वागत है। और प्लीज़ दोस्तों, अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगे घरेलू नुस्खे का, तो आप मेरे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये आज मैं खांसी के लिए बता रही हूँ। ये सौंठ है पिसी हुई, इसको थोड़ा सा लिया और इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे शहद। जब से मैंने ये इलाज जाना है पिछले 4 साल से, मेरे घर में कोई खांसी का सिरप पिछले 4 साल से नहीं आया है। मैं यही होम रेमेडी अपने घर में सब किसी को देती हूँ और ये इतना जल्दी खांसी में कारगर है कि अगर स्टार्टिंग से ही ले लिया जाए खांसी की हल्की शुरुआत से, तो वो बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगी। और अगर ज़्यादा खांसी भी हो चुकी है तो भी इसको लेना शुरू कर दीजिए। ये बहुत बेहतरीन इलाज है घर का खांसी के लिए। मैंने तो कोई कफ सिरप 4 साल से बिल्कुल नहीं खरीदा है। ये सौंठ शहद को हमने ले लिया और इसको हमने मिला लिया। अगर शहद कम लगेगा तो हम और भी ले लेंगे, लेकिन मुझे लगता है ये कम नहीं है, सफिशिएंट है। यस, इट इज़ सफिशिएंट। बस इतनी ही मात्रा में, इतनी ही क्वांटिटी में हमें इसमें दिन को 2 बार लेना है। बहुत भयंकर खांसी है तो आप 3 बार ले लीजिए, वरना 2 बार काफ़ी रहता है दिन में लेना। और जब से मैंने भी बता रही हूँ, मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है, तभी मैं आपको बता रही हूँ। और आपको ज़रा भी ये फ़ायदा करता है या असर करता है तो प्लीज़ दोस्तों मुझे शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। थैंक यू।